हे गाइस, मैं प्रियंका, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने एलडीसी कट ऑफ की बात की थी। आज हम एलडीसी कट ऑफ और टाइपिंग टेस्ट दोनों के बारे में समझते हैं। जैसे हमको पता है कि पोस्ट 4197 है और अभी जो टाइपिंग के लिए पास होंगे वो स्टूडेंट होंगे 3 गुना। तो 4197 का 3 गुना ऑलमोस्ट 12,600 स्टूडेंट क्वालिफाई होंगे। और हम अभी रिज़ल्ट की बात करें तो 2 महीने तक तो रिज़ल्ट नहीं आएगा। जहाँ तक हमें पता है 15-20 दिन बाद तो इसके आंसर की आएगी, फिर 2-3 दिन आपत्तियाँ लगेगी और उनका निस्तारण होगा। तो रिज़ल्ट के बाद भी मिनिमम हमें 45 डेज़ का टाइम मिलेगा, ये कंफर्म है। और अभी रिज़ल्ट की बात करें तो 2 महीने तक नहीं आएगा, तो ऑलमोस्ट हमारे पास 3 से 4 महीने हैं अभी रिज़ल्ट के लिए। और हम टाइपिंग की बात करें तो टाइपिंग में क्या होता है, 2 टेस्ट होते हैं, स्पीड होता है और एक एफिशिएंसी होता है। स्पीड हिंदी और इंग्लिश दोनों में होती है, जिसमें 25-25 मार्क्स मिलते हैं। और उसमें 40 वर्ड पर मिनट लिखने होते हैं, जिसमें हमें 10 मिनट मिलती है। 400 वर्ड लिखने होते हैं विथ एक्यूरेसी। इंग्लिश में भी वही होता है 25 मार्क्स, और इंग्लिश में 50 वर्ड पर मिनट होते हैं और वही 500 वर्ड 10 मिनट का टाइम मिलता है। इसमें भी एक्यूरेसी अच्छी आएगी तो हमें फुल मार्क्स मिल सकते हैं, वो एक्यूरेसी पे डिपेंड करता है। और बात करें तो एफिशिएंसी की, एफिशिएंसी हिंदी और इंग्लिश दोनों में होती है। एफिशिएंसी नॉर्मली लोग लाइक थ्योरी होती है, जिसमें हम 15-20 दिन में सीख सकते हैं, वो भी 25-25 मार्क्स की होती है, उसमें भी 10-10 मिनट का टाइम मिलता है। जैसा हमें पता है एफिशिएंसी हमें एमएस वर्ड, एमएस एक्सेल कुछ भी मिल सकता है। तो अगर हम जहाँ तक मुझे पता है एमएस वर्ड 2018 की वैकेंसी में एमएस वर्ड मिला था, एक्सेल भी मिल सकता है, बट इसका कोई कंफर्म नहीं है, वहाँ आगे जाके पता चलता है। और वो पहले नोटिफिकेशन डाल के बता भी देते हैं कि क्या मिलता है। तो 2018 की वैकेंसी में वर्ड मिला था, एक्सेल भी मिल सकता है। तो एफिशिएंसी हम वैसे 15-20 दिन में कर सकते हैं, लेकिन स्पीड के लिए हमें 3 से 4 महीने का टाइम चाहिए, जो कि फ़िलहाल हमारे पास है, तो हम उसमें रिकवर कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू।